हेलो दोस्तों, मैंने प्याज, टमाटर और खीरा को काट के रख लिया है और साथ में शिमला मिर्च और प्याज की सब्जी भी बना ली है। और ये सब हो रहा है हमारे घरेलू देसी बर्गर की स्टफिंग के लिए। और हमने इसमें यूज किया वीवा का चीज एंड चिल्ली सैंडविच स्प्रेड और थोड़ा सा उसके ऊपर टोमेटो केचप भी ऐड किया और धीरे धीरे अपनी स्टफिंग लगाना स्टार्ट कर ली थी। इसमें जो बन यूज़ हो रहा है वो स्वीट बन है। अब लास्ट में हमने अपने देसी बन बर्गर को तवे में थोड़ा सा सेक लिया और देखो तैयार है हमारा जूसी सा बन बर्गर। थैंक यू।